एंटीवायरस ऑर्डर किया था, तो इसमें से कुछ आवाज़ आ रही है, मेरे को लग रहा है कि नहीं है वो। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। देख रहे हैं टेप उप लगाया है, पता नहीं कैसा ये देख सकते हैं आधा अधूरा, ये क्या खोला पी रहा है, देखते हैं। क्या है इसमें से आप देखिए आज लाइट में। एक मिनट यहाँ जाइए, ये देखिए ये क्या निकला है। ये फ्लिपकार्ट देता है हम सभी को, ये बर्बन की बिस्किट दे रहा है, ये 20 रुपए की ये डब्बा लगाकर भेजा है। ये देख लीजिए आप लोग फ्लिपकार्ट क्या दिया है, देख सकते हैं आप। ये देख लीजिए, ये फ्लिपकार्ट का पूरा लगा हुआ है, ये है फ्लिपकार्ट।